एक 15 साल का बेटा अपनी माँ से हमेशा कहता था, मम्मी मैं बाकी बच्चों की तरह खेल क्यों नहीं पाता। माँ उसे गले लगाकर कहती, बेटा तू जैसा है मेरे लिए वही सबसे खास है। लेकिन एक दिन अचानक बेटे की तबीयत बहुत खराब हो गई। जांच के बाद डॉक्टर ने कहा, इसके गुर्दे किडनी खराब हो चुके हैं, अगर जल्दी ट्रांसप्लांट नहीं हुआ तो ये ज्यादा समय तक नहीं जी पाएगा। बेटा ये सुनकर रोने लगा, लेकिन माँ ने उसके आंसू पोंछते हुए कहा, चिंता मत कर मेरा बेटा, सब ठीक हो जाएगा। कुछ हफ्तों बाद बेटे का ऑपरेशन हुआ। जब वह होश में आया तो उसने खुद को बिल्कुल स्वस्थ पाया, लेकिन साथ ही उसे यह भी पता चला कि उसकी माँ अब इस दुनिया में नहीं रही। टूटे दिल के साथ बेटा घर आया और माँ के कमरे में गया। वहाँ एक लिफाफा रखा था जिस पर लिखा था, बेटा जब डॉक्टर ने कहा था कि तू अब ज्यादा दिन नहीं जी पाएगा, उस दिन मैंने फैसला किया कि तुझे अपनी किडनी दूंगी। तूने एक दिन मुझसे पूछा था, मम्मी मुझे सबसे अच्छा गिफ्ट कब दोगी, तो बेटा आज तेरा सबसे बड़ा गिफ्ट तुझे मिल गया है। और हाँ दोस्तों, सेलिब्रिटीज को तो हर कोई लाइक करता है, लेकिन आज माँ के प्यार के लिए कितने लोग लाइक और सब्सक्राइब करेंगे।